दोस्तों, आज टॉमी टोकरी को लेकर मार्केट जा रहा है अपने लिए कुछ खाना को लाने के लिए। जब वह मार्केट से खाना को लेकर आ रहा होता है, तभी इसके आगे वाला आदमी का पर्स गिर जाता है। तो वह अपना टोकरी को वहीं पर छोड़ देता है और उसके पर्स को उठाकर उसके पास चला जाता है। तभी एक छोटी बच्ची आती है और उसका खाना लेकर चली जाती है। तब टॉमी उसके पर्स को दे देता है। उसके बाद टॉमी अपना टोकरी के पास जाता है तो उसमें उसका खाना नहीं होता है। तब वह बगल में ढूंढने चला जाता है। तभी वह देखता है कि वह छोटी बच्ची अपने कुत्ते को उसका खाना खिला रही है। तो वह कुछ नहीं बोलता है। वह सोचता है, रहने दो, क्या होगा, मैं आज भूखे ही रह लूंगा। तभी वह आदमी उसकी टोकरी में RS-20 डालकर उसके पास ला देता है ताकि वह खाना खा सके। टॉमी बहुत खुश होता है।